Greetings of the day. In today's class, we will start from question number 3, exercise 7.3. Question number 3 is, two sides AB and BC and median AM of one triangle ABC are respectively equal to the side PQ and QR and median PN of triangle PQR. Show that the first part triangle ABM is congruent to triangle PQN, second part triangle ABC is congruent to triangle PQR. Okay, so first we will write given. So given is AM is the median of triangle ABC and PN is the median of triangle PQR. Okay. AM is a median of triangle ABC and PN is a median of triangle PQR. Okay. And it is given AB is equal to PQ. AB is equal to PQ. BC is equal to QR. And AM is equal to PN. AM is equal to PN. To prove the first part triangle ABM is congruent to triangle PQN, the second part triangle ABC is congruent to triangle PQR. Okay, now proof. Okay. Now it is given AM is a median of triangle ABC. Okay. So median divide the base into two equal parts. Okay. Similar in triangle PQR, PN, it is also median of triangle PQR. Okay. So this median divide the base into two equal parts. Okay. Now we will write AM is a median of triangle ABC. So BM is equal to MC is equal to half of BC. Okay. BM is equal to MC. It will be equal to half of BC. Suppose this is equation number 1. Okay. And PN is also a median of triangle PQR. Okay. So QN is equal to NR is equal to half of QR. This is equation number 2. Okay. Now it is also given BC is equal to QR. Okay. Now BC is equal to QR, it is given. Okay. We can multiply 1 by 2 both sides. So it will 1 by 2 BC is equal to 1 by 2 QR. Okay. So from equation 1 and equation 2, we can put the values. Okay. Half of BC, it is equal to BM. And half of QR, it is equal to QN. Okay. From equation 1 and equation 2. Okay. So this is the relation, and suppose this is equation number 3. Okay. Now the first part in triangle ABM and triangle PQN. Okay. In triangle
ABM एंड ट्राइंगल PQN, ठीक है। AB इज इक्वल टू PQ गिवन, AB इज इक्वल टू PQ गिवन, ठीक है। AM इज इक्वल टू PN, इट इज ऑल्सो गिवन, ठीक है। एंड फ्रॉम इक्वेशन नंबर थर्ड, BM इज इक्वल टू QN, ठीक है। बी एम इज इक्वल टू क्यू एन यूजिंग इक्वेशन थर्ड, ठीक है। सो बाय यूजिंग साइड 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 क्राइटेरिया, बाय यूजिंग साइड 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 क्राइटेरिया, ट्रायंगल ए बी एम इज कॉन्ग्रेंट टू ट्रायंगल पी क्यू एन, ठीक है। ट्राइंगल ए बी एम इज कॉन्ग्रेंट टू ट्राइंगल पी क्यू एन बाई यूजिंग सी पी सी टी, वी कैन राइट एंगल बी इज इक्वल टू एंगल क्यू, ठीक है। बाई यूजिंग सी पी सी टी, एंगल बी इज इक्वल टू एंगल क्यू, ठीक है। नाउ पार्ट सेकेंड, ट्राइंगल ए बी सी इज कॉन्ग्रेंट टू ट्राइंगल पी क्यू आर, सो एंड ट्राइंगल ए बी सी एंड ट्राइंगल पी क्यू आर, ठीक है। इन ट्राइंगल ए बी सी एंड ट्राइंगल पी क्यू आर, ए बी इज इक्वल टू पी क्यू गिवन, ठीक है। बी सी इज इक्वल टू क्यू आर, इट इज ऑल्सो गिवन, ठीक है। एंड एंगल बी इज इक्वल टू एंगल क्यू, प्रूव्ड अबव, ठीक है। सो बाय यूजिंग साइड एंगल साइड, ठीक है। By using side angle side criteria, triangle ABC is congruent to triangle PQR, ठीक है। Hence proved the second part, okay? And this is the first part, okay? So I think this is clear to all of you, okay? The next question, question number 4. BE and CF are two equal altitudes of triangle ABC. Using RHS congruence rule, prove that triangle ABC is isosceles triangle. Okay. So in this triangle ABC, BE and CF are two equal altitudes. ठीक है. It means BE is perpendicular on AC and CF is perpendicular on AB. ठीक है. So given in triangle ABC, BE is perpendicular on AC and CF is perpendicular on AB. And the length of BE is equal to the length of CF. ठीक है. It is given. We need to prove ABC, triangle ABC is isosceles triangle. Okay. It means we need to prove AB is equal to AC. The two sides of this triangle we have to prove. Okay. Now proof. ठीक है. But in this question we have to use RHS congruence criteria. Okay. So see two triangles BEC and triangle BCF. Okay, in triangle BEC, okay, in triangle BEC and triangle BCF, and triangle BCF, okay, BC is equal to BC common, BC is equal to BC
कॉमन साइड, ठीक है, एंड दिस इज हाइपोटेनस, द साइड अपोजिट टू द 90 डिग्री एंगल, इट इज कॉल्ड हाइपोटेनस, ठीक है. सो हेयर यू कैन राइट हाइपोटेनस, ठीक है, हाइपो टेनस, ठीक है. सो दिस इज द हाइपोटेनस साइड, ठीक है. सेकेंड वन इज सपोज दिस इज वन, दिस इज टू, सो एंगल वन इज इक्वल टू एंगल टू इज इक्वल टू 90 डिग्री, इट इज गिवन. ओके, एंड द लेंथ ऑफ बी ई इज इक्वल टू द लेंथ ऑफ सी एफ, इट इज ऑल्सो गिवन, ठीक है. सो हेयर वी कैन यूज द क्राइटेरिया आर एच एस, ठीक है. राइट एंगल इट इज गिवन, हाइपोटेनस बी सी इक्वल टू बी सी हाइपोटेनस, ठीक है. एंड थर्ड वन इज साइड, ठीक है, इट कैन बी परपेंडिकुलर और बेस, ठीक है. सो बाय यूजिंग आर एच एस ट्रायंगल बी ई सी, ट्रायंगल बी ई सी इज कॉन्ग्रुएंट टू ट्रायंगल सी एफ बी, ठीक है. ट्रायंगल बी ई सी इज कॉन्ग्रुएंट टू ट्रायंगल सी एफ बी, ठीक है. हेयर वी कैन चेक द ऑर्डर ऑफ वर्टिसेस, बी ई इज इक्वल टू सी एफ, राइट, ठीक है. बी सी इज इक्वल टू बी सी, कॉमन, राइट. एंड एंगल वन इज इक्वल टू एंगल टू 90 डिग्री, इट मीन्स एंगल बी एफ सी, बी एफ सी इज इक्वल टू एंगल बी ई सी, बी ई सी, इट मीन्स इट इज सेटिस्फाइड, ऑल द वर्टिसेस आर सेटिस्फाइड. ओके, सो बाय यूजिंग सी पी सी टी वी कैन राइट एंगल सी इज इक्वल टू एंगल बी बाय यूजिंग सी पी सी टी, ठीक है. नाउ एंगल सी इज इक्वल टू एंगल बी, सो बाय यूजिंग द थ्योरम द साइड अपोजिट टू द इक्वल एंगल्स आर इक्वल, ठीक है. सो एंगल सी, सो द साइड अपोजिट टू एंगल सी इट इज ए बी, एंड साइड अपोजिट टू एंगल बी इट इज ए सी, सो ए बी इज इक्वल टू ए सी. साइड अपोजिट टू इक्वल एंगल, साइड अपोजिट टू इक्वल एंगल्स, ठीक है. सो ए बी इज इक्वल टू ए सी, हैंस प्रूफ. ओके, सो आई थिंक दिस इज क्लियर. ओके, द लास्ट क्वेश्चन ऑफ दिस एक्सरसाइज, क्वेश्चन नंबर फिफ्थ. ए बी सी इज एन आइसोसेलस ट्राइंगल विद ए बी इज इक्वल टू ए सी, ड्रॉ ए पी परपेंडिकुलर ऑन बी सी टू शो दैट एंगल बी इज इक्वल टू एंगल सी. ओके, सो दिस इज ट्राइंगल ए बी सी इन विच ए बी इज इक्वल टू ए सी आर गिवन. ओके, एंड ए पी इज परपेंडिकुलर ऑन बी सी, ठीक है. सो गिवन इज गिवन ए बी सी इज एन आइसोसेलस ट्रायंगल, ओके, विद ए बी इज इक्वल टू ए सी एंड ए पी is perpendicular on BC. Okay, we need to prove angle B is equal to angle C. Okay, now proof. See the triangle ABP and triangle ACP. In triangle ABP
एंड ट्रायंगल एसीपी, ठीक है, ए बी इज इक्वल टू ए सी गिवन, ठीक है, एंगल ए पी बी इज इक्वल टू एंगल ए पी सी इज इक्वल टू 90, बिकॉज ए पी इज परपेंडिकुलर ऑन बी सी, इट इज गिवन, ठीक है, एंड ए पी इज इक्वल टू ए पी कॉमन, ठीक है, ए पी इज इक्वल टू ए पी कॉमन, ठीक है, सो ए बी इज इक्वल टू ए सी, ए बी इज इक्वल टू ए सी आर द हाइपोटेनस फॉर द ट्राइंगल ए बी पी एंड ट्राइंगल ए सी पी, ठीक है, सो दिस इज द हाइपोटेनस, ठीक है, फॉर द ट्राइंगल ए बी पी एंड ट्राइंगल ए सी पी, ठीक है, दिस एंगल इज 90 डिग्री, ठीक है, दीज टू एंगल्स ए पी बी एंड एंगल ए पी सी, एंड ए पी इज इक्वल टू ए पी, इट इज परपेंडिकुलर, ठीक है, सो बाय यूजिंग द क्राइटेरिया आर एच एस, राइट एंगल हाइपोटेनस साइड, ठीक है, बाय यूजिंग आर एच एस, ठीक है, तो ट्रायंगल ए बी पी इज कॉन्ग्रेंट टू ट्रायंगल ए सी पी, ठीक है, ट्रायंगल ए बी पी इज कॉन्ग्रेंट टू ट्रायंगल ए सी पी, सो बाय यूजिंग सी पी सी टी एंगल बी इज इक्वल टू एंगल सी, ओके, हैंस प्रूफ, सो आई थिंक दिस इज क्लियर टू ऑल ऑफ यू, ओके, सो नाउ दिस इज सफिशियंट फॉर टुडे, ओके, थैंक्स.